ગુજરાતના વિદ્યાર્થીઓ પણ દેશની સુરક્ષા માટે જોડાય તે માટે રાજ્યના મુખ્ય પ્રધાને તાજેતરમાં જ સાઉથ વેસ્ટર્ન એર કમાન્ડિંગ ઓફિસરને મળીને રાજ્યમાં વિવિધ સ્થળે કાર્યક્રમ યોજવાની વાત કરી હતી જેના પગલે વડોદરા શહેરના એરબેઝ સેન્ટર ખાતે છેલ્લા બે દિવસથી એરફોર્સનો કાર્યક્રમ યોજવામાં આવી રહ્યો છે જેમાં વિદ્યાર્થીઓએ એરફોર્સ વિશેની જાણકારી આપવામાં આવી રહી છે

वो एयर ऑफ़ कमांडिंग इन चीफ साउथ वेस्टर्न एयर कमांड से जो उनकी मुलाकात हुई तो ये किया गया कि गुजरात में बहुत ही ऊंचे दर्जे का कैंपेनिंग किया जाए आर्म फोर्सेस द्वारा और एयर फोर्स ने उसमें पहल की है और यहाँ पर आ, आज बड़ोड़ा जो दूसरा स्टेट दूसरा शहर है जहाँ पर की जा रही है आ, हम लोगों ने स्कूल के छोटे बच्चों को मिडिल लेवल के बच्चों को हायर सेकेंडरी हायर एजुकेशन वाले बच्चों को और कॉलेज के बच्चों को सोलह बड़े स्कूलों को और आठ कॉलेज के बच्चे कल से यहाँ पर आ चुके हैं करीब ढाई से तीन हज़ार बच्चे यहाँ पे आ चुके हैं और हम उनको ये दिखाना चाहते हैं कि आर्म फोर्सेस में क्या क्या है और उनके लिए जो कि प्रतिभाशील बच्चे हैं प्रतिभावान बच्चे हैं उनके लिए हमारे पास क्या क्या सुख सुविधाएँ हैं और वो कैसे भारतीय वायुसेना में आकर के अपना योगदान दे सकते हैं कैसे कैरियर बना सकते हैं भारतीय वायुसेना में जो कि वडोदरा खाते योजा रहे कार्यक्रम माँ છેલા બે દિવસમાં શહેરની સોળ સ્કૂલો અને આઠ કોલેજના વિદ્યાર્થીઓને માર્ગદર્શન આપવામાં આવ્યું હતું જેમાં ખાસ કરીને કોલેજના વિદ્યાર્થીઓએ પેરાસીલિંગ ફ્લાય કર્યું હતું તદુપરાંત સ્કૂલના વિદ્યાર્થીઓને માઇક્રોલાઇટ ફ્લાય પાવર હેંગ ગ્લીડિંગ એરક્રાફ્ટ તથા તેના સાધન સામગ્રી સહિતના એરફોર્સનો નો વિડીયો નિહાળીને તેના વિશે માહિતી મેળવી હતી एयरफोर्स में ज्वाइन होने के लिए अगर हम ज्वाइन करते हैं तो सब सबके लिए गर्व की बात है पूरे देश के लिए गर्व की बात है लेकिन आ, फिर भी इन सब को देख हमें बहुत अच्छा लगा क्योंकि इतनी अच्छी अच्छी मिसाइल्स हैं इतने अच्छे इतने अच्छे प्लेन से ट्रांसपोर्ट कैरी कर सकते हैं मतलब किसी भी आपातकालीन स्थिति में किसी को भी मदद कर सकते हैं आपको देश की सेवा करने का मौका मिलता है तो आप तीनों में से कौन सी सेवा करें अगर मुझे देश की सेवा करने का मौका मिला तो मैं ज़रूर एयरफोर्स ज्वाइन करूँगा क्योंकि इसमें एक एडवेंचर है एक मदद करने के लिए आगे बढ़ने के लिए कुछ है तो इस वजह से मैं एयरफोर्स से ज्वाइन करूँगा ऑल द प्रोग्राम इज़ रियली वेरी इंटरेस्टिंग एंड फ्राम दिस वी रियली लर्न अ लॉट ऑफ थिंग्स लाइक वी हैव सॉ दिन थर्टी टू एयर फोर्स एंड इन दैट मैनी थिंग्स आर देयर लाइक उसमें ट्रांसपोर्ट की काफ़ी सारी चीज़ें हैं uh, जो सर हैं यहाँ पर जो हम लोगों को गाइड किया उन्होंने रियली really वो बहुत इंटरेस्टिंग था और बहुत अच्छे से गाइड किया कि हमारे जो देश है उसमें कितनी सारी इमरजेंसी कंडीशन आती हैं और वो लोग कैसे हम लोगों को हेल्प करते हैं वर्कआउट करते हैं हम लोगों को सो रियली इट्स वेरी इंटरेस्टिंग एंड गुड सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगी मेरे डैड जो है वो भी एयरफोर्स में काम करता है तो मैं अक्सर उनके साथ आया जाया करती थी लेकिन आज का जो दिन है बहुत ही इंटरेस्टिंग था क्योंकि आज मैंने मतलब सब कुछ बहुत अच्छे से देखा यहाँ के इंस्ट्रक्टर बहुत अच्छे थे और मैं चाहती हूँ कि देश का हर एक बच्चा इसके बारे एयरफोर्स के बारे में जाने क्योंकि हमारे मतलब देश के लिए बहुत अच्छी चीज़ है क्योंकि ये हमारी देश की सेवा करता है रक्षा करता है વડોદરામાં છેલ્લા દિવસથી એરફોર્સના કાર્યક્રમમાં પચીસો જેટલા વિદ્યાર્થીઓએ માહિતી મેળવી છે જેમાંથી મોટાભાગના વિદ્યાર્થીઓએ એરફોર્સમાં પોતાનું ભાવિ ઘડવાનું પણ નક્કી કરી લીધું છે કેમેરામેન રજનીકાંત ચૌહાણ સાથે મલ્હાર વોરા જીએસટીવી વડોદરા